तो हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल सोनू आराम व्लॉग में आपका स्वागत है। तो एक मिनट रुका, ये हाँ, तो आज हम लोग फाइनली जा रहे। ये मेरा बेडशीट लेके आए ले, बाप रे। तो अच्छा उतार रहे क्यों अभी? झाड़ा लेके आए तो मेरे को ठंडी नहीं लग रही है कुछ। ये पीना के लोग दिखा रहे थे परसों, मेरे लिए ले जाए, बोले वहाँ बहुत ठंडी है करके। ठंडी तो बहुत है। हाँ, तो फाइनली हम लोग जहाँ जा रहे हैं, हम लोग ने इसलिए नहीं बताए थे ना, एक्चुअली कैसा होता है पता है क्या, हम लोग हमेशा प्लान करते थे जाने का। हाँ, तो हम लोग का ना होता ही नहीं था जाने का, तो इसके वजह से ना हम लोग अभी तक के किसी को बताए नहीं थे कि हम लोग किधर जाने वाले। तो हम लोग जा रहे हैं अक्कलकोट की दरगाह। हाँ, तो हम लोग जा रहे हैं ना अक्कलकोट की दरगाह। तो अम्मास है ना, हाँ, कल अम्मास स्टार्ट होगी, तो अम्मास में वहाँ पे रहना रहता है। तो मेरे को तो 4 साल हो गया जाके, देखो ये तो गया ही नहीं है। हाँ, ये फर्स्ट टाइम चल रहा है हम लोग के साथ में, और मेरे को तो 4 साल हो गए आके। फिर हम लोग वहाँ से जाने वाले हैं शोलापुर, अक्कलकोट से जाने वाले शोलापुर, जो कि वो मेरा गाँव है। हाँ, इनके गाँव में जाना होगा। तो मेरे गाँव जाने वाले हम लोग वहाँ से, क्योंकि मेरे भाई के बच्चे का छिल्ला है उधर पे। तो अभी हम लोग निकलने वाले, अभी हो रहे 6:45, तब अपन 7 बजे तक निकल जाएंगे। हाँ, हम लोग 7 बजे तक के निकलने वाले हैं। फ्रेश हो गए सब, ये तो इनको तो दिखाइए कैसा बैठे हैं। देखो मेरे भाई। सलाम करो। तो अभी हम लोग निकल गए स्टेशन के, गंदेरी स्टेशन जाने को। तो आधे जन को रिक्शा मिली, आधे जन को मिली। हम लोग अंधेरी स्टेशन आए, अंधेरी स्टेशन से फिर बीटी की ट्रेन पकड़े। टिकट यहाँ से लेंगे, वहाँ से टिकट बीटी पे मिलेगी ना। अंधेरी में एक बार पूछ लेंगे, अगर नहीं मिली मैं क्या बोलो, डायरेक्टली बीटी चलो, तो जितना जल्दी पहुँचेंगे उतना जल्दी अपने को सीट मिलेगा या टाइम में। वो बात नहीं है, अगर अंधेरी में अपन लोग मतलब ये टिकट निकालेंगे ना, बीटी जाने की, हाँ, तो उसको ही पूछ लेंगे। हाँ, है ना, सही है, देखते। हाँ, हम लोग अंधेरी स्टेशन पहुंच गए। टिकट अच्छा, चल टिकट की लाइन तो है नहीं, देखते चलो अपन भी जाएंगे, लाइन लगाते हैं। ये है मुंबई की गर्दी, प्लेटफॉर्मों पे भी बहुत गर्दी है। ये सब नागसपारा विरार वाले ज़्यादा इधर। हाँ, अपने को बीटी वाली उधर जाने का, कोई ज़्यादा नहीं रहेगा गर्दी, देखते क्योंकि बन के यहाँ चलते। आए दोस्तों, देखो मुंबई की गर्दी है, दिखाएंगे हम लोग आपको। अभी हम लोग आ गए 2 नंबर पे, 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे। अभी लोग सब आने का इंतजार करेंगे, मारन चर्चिल लोग का। हम लोग इधर पे बैठे हैं, वेट कर रहे ट्रेन का, आई नहीं है। मालन चाची, सलाम करो, सलाम करो। क्या हाल है? तो सारी कितनी बता रही? तो हम लोग यहाँ पे बैठे अभी, है ना, वेट कर रहे हैं। तो फिर ओ चाची, चाची, मालन चाची, हेलो, हम लोग बीटी पहुँच गए, बीटी स्टेशन पहुँच गए। ओ बाय। शादी ऐसे पहुँच गए, अभी टिकट लेने जा रहे हैं इस बार। इसकी बेटी का चिल्ला है, हम लोग जा रहे हैं शोलापुर, अक्कलकोट से, है ना। चलो आप देख लें, टिकट लेते हैं।
चलो चलो ट्रेन अभी कभी लगेगी 11 बजे। अभी बहुत चलने का, बहुत आगे तक तो चलने का। मैं बोलता देखो ये ट्रेन लगी है पुणे की, हाँ, पुणे जाते हैं ना। अगले महीने जाने वाले ना, वैसे भी अभी से चले जाते हैं अपन। अगले महीने यही टाइम पर हम लोग पुणे जाने वाले हैं। हाँ हाँ यही 23, लेकिन एक दिन बाद 23 को अपन जाएंगे पुणे। मेरा भरोसा नहीं है, 20 तारीख को जा सकते हैं। हाँ तुम 20 तारीख को भी जा सकते हैं, भाई और मेरे को आना पड़ेगा, एक दिन की बात है फिर। तो अभी ट्रेन का इंतजार करेंगे और लाइन लगाएंगे, क्योंकि रिजर्वेशन तो मिलेंगे, ये चालू में जाने वाला। चलो हाँ चलो देखते हैं आगे का बात में। ये तो बहुत आगे चल रहे हैं। हाँ वो देखो किधर है, दिख रहे नहीं हो तो मेरे को। अस्सलाम वालेकुम दोस्त लोग। हम लोग कहाँ जा रहे हैं? हम लोग हैदरा जा रहे, अक्कलकोट जा रहे, आप भी आइए। मानन चाची को इससे पहले लग रहा था क्या किसी का फोन आया तो बोलते फोन तो उठाने दो तो सलाम करूंगी। हेलो अम्मी, बात कर। हेलो अभी तांडा लगेगा। चाची चाची कहाँ रहने वाले अपन? सोलापुर। एक आधी हड्डी मिलेगी क्या? नहीं खो देंगे तो निकालते फिर, और क्या। मुल्ला जी आगे गए ले नौशा। तो ट्रेन पूरी खाली है ना भाई? हाँ पूरी ट्रेन खाली है, दिखा दो यहाँ पर, दिखाओ कोई नहीं है। कोई भी नहीं है, जो कि हमारी ट्रेन ही नहीं है। ट्रेन ही नहीं है हमारी। आइए तो हम लोग सिर्फ आराम करने के लिए अंदर आए हुए है हैं। ना? हाँ चल ले। वो नीचे देखो, तुम नीचे शॉट लेगा। देखो ये उतरने नहीं पा रहे, वो देखो कैसा उतर रहे। वो ये देखो चाचा है। सलाम करो। हम लोग ने लटक उटक के बहुत सीट ले लिया, इमरजेंसी से हम लोग घुसे। हाँ, अरे ऊपर की ये डब्बा ये वाला होगी अपना ही है। देखो इनको। मैं तो इमरजेंसी के अंदर। आफरीन, अभी लाइट नहीं है, अभी लाइट आ जाएगी आधे घंटे में। बिल भरने गए। हाँ अभी भी बात करो। अरे ये सीट अपनी है। हाँ हाँ भाई मैं बैठ रहा हूँ बेटा, तू बैठ ना उधर पे फोन कर। हाँ देखो देखो चाचा ये, अरे यार चाची है, ये देखो शोलापुर वाली चाची है। अरे ये तो देखो हंस रहे, लेकिन अल्लाह का शुक्र है बहुत अच्छे से कंफर्टेबल मिल गई। हाँ एकदम टेबल है ना ये अपनी ले। ट्रेन फाइनली चालू हो गई। चलो तुम आगे जगह दे। बोले तो सही आपको आगे खाली है। ट्रेन चालू हो गई फाइनली। हाँ, साहिल तो हम लोग से तो दूर की बैठा बेटा, उसको सेपरेट जगह पकड़। चलो अभी खाना खा लेंगे। पकड़ा, लेकिन सीट पकड़ना। जब सीट पकड़ के बैठे तो नया पकड़ा हुआ। चलो खाना खा लेंगे। चाचे पूरी हिलने दो ना बराबर से। मिल गए। अरे सब लोग हिलो एक बार चलो, सब हिलो तो खाना निकालेंगे। सब खाना खाने लग गए। ले खाने में है वेफर है,
चिकन का सालन, भाजी, कीमा, रोटी। और उधर बैठे चाची और ये चाचा और ले और साहिल भी आवे लपेट रेला और ले। तो देखो खाने में क्या क्या है। चिकन का सालन, भाजी, रोटी, कीमा। रियान बाकी कैसा लगा देखो? मुंह नहीं खुल रहा इसका। मुंह से बोल कैसा लगा? मस्त बना, अच्छा बना। अच्छा बना। शायद तो मदहोश हो गया है। चाचा खाना कैसा है? हाँ और कीमा भी है। हम लोग का सबका खाना हो गया, लेकिन आपा का अभी तक हुआ नहीं है खाना। देखो अपनी है सीट ऊपर, देखो ये हाँ चाचा है। भाई बैठे ले खाना वाना खा के। तो अभी हम लोग का खाना खा के हो चुका है। हम लोग खाना बैठे हैं। ये देखो विंडो है, बाहर ही सीधा है। छलनी नहीं हो जाएगा। बाहर कूद के सोने वाली डाई। सीट तो माशाल्लाह अच्छी मिल रही है। अभी कौन सा खाना माशाल्लाह एकदम पेट भर के खाना हो। ठंडी लग रही है। मेरी जैकेट ऊपर है। हाँ तो नहीं, तुम ऐसी डाल लो ना मेरी वाली जैकेट। मैं बुर्का पहनी हूँ ना। नहीं, जब लगेगी तब पहनूंगी। चल देखो ठंडी लग रही है? नहीं ना, नहीं नॉर्मल है। साइज की जैकेट का है। तो मालन चाची जा रहे इधर पे सोने। चाची सोने जा रहे। कहाँ सो रहे तुम? नीचे देखो इतनी जगह है कंपनी के, अभी ये नीचे सोने जा रही है। और ये मंदिरों जैसे नाच रहा है खाली साइड। ये रियांस हो गया, रिजवान, ये चाचा अंधेरा कुछ दिख नहीं रहा था। तो अभी करजत आ गया है। कौन सा स्टॉप? करजत आ गया। तभी आ गया है करजत। और ये चाचा को लगी बड़ा। ये चाचा है, चाचा है, ये चाचा है, चाची ये भतीजा है। चाचा जितने बार घर में मेरे को हाय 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 कर रहे हैं। अरे मेरी मेहंदी कैसे लगी बता ना? नहीं, वो लोनावले की चिक्की आई है। चिक्की लोनावला चिक्की। अरे भाई इनको खाने का लोनावला की चिक्की। ये जितने बार भी कैमरा देखेंगे उतने बार हाय करेंगे। ये ट्रेन आ रही है इधर से। नहीं दिख रहा है। अच्छा इंजन है क्या? नहीं दिख रहा है। और देखो यहाँ पर पैर रखने के लिए जगह नहीं है मेरे को। देखो यहाँ पब्लिक सो रही है ऐसा। देखो और देखो ये लॉकडाउन के बाद सोने वाले। ये चाचा किसी का इंतजार कर रहे हैं, झाँक रहे इसके लिए। ये कोरोना हो गया। और देखो ये देखो, एक ये दो। तभी हम लोग लोनावाला स्टेशन पे रुके। और देखो रिजवान भाई इधर सो रहे और इनके भाई यहाँ सो रहे। भाई को सर्दी हो गई है। नाक में कुछ तो फंसे। नाक में। चाचा मजे ले रहे। ट्रेन का एंजॉयमेंट तो असली चाचा है। चालू मोबाइल चाची इनकी चाची से नहीं आई अभी तक। वो इंतजार में बैठे हैं। सबसे परफ्यूम की खुशबू लेने के लिए। वो परफ्यूम की खुशबू ले रहे सिर्फ। मेरी हेमा मालिनी आ रही है। हेमा मालिनी क्या चाची की जैसी लगी।
इनको चाची की याद आ रही है। लेकिन दूसरी वाली, हाँ, ट्रेन वाली चाची जो नवी मिली उनको। चाचा को चाची की याद आ रही है। सुबह ही उठेगा वो। सर कौन सा गाँव है? चाचा वापस आ। ये चाचा को नींद आ रही नहीं है। पूना आ गया है, पूना आ गया, चूना लगाने के लिए पूना आ गया। ऐसा मत बोलो, मेरा गाँव है पूना। शोलापुर मेरे अब्बा का है, पूना मेरी अम्मी का है। जाना कहाँ चाहते हो? जाना कहाँ चाहते हैं? पूना या शोलापुर? हाँ, अक्कलकोट। पूना आ गया, चलो दिखा दो। ये है पूना स्टेशन। कितना फॉगी लग रहा है, इधर पे ठंडी है। पूना जंक्शन। पूना पे देख पूरा वो रहता है। चाचा खेल रही है, देख रही पब्लिक। जाना था और उधर मुंडी कर लिया। हाय रिजवान। हाँ, अगले डब्बे में। मेरे कैमरे पे फॉग जम गया था, अभी क्लीन दिख रहा है। 3 बजे। बहुत जोर से दर्द रहता है ना, लस्सी भी जब जाके सोने ना। सुबह का क्लाइमेट बहुत अच्छा है ना, इधर पे बहुत अच्छा है, मस्त लग रहा है। दिखाना चाहिए व्यू। अभी शायद व्यू बताएगा लगा रात भर जगह हो, सब सोए थे। शायद तो सोया ही नहीं है। अभी थोड़ा दिखाना शायद बाहर का क्लाइमेट एकदम फॉगी लग रहा है। इधर कितना ठंडा लग रहा है। ठंडा तो बहुत है, बहुत ठंडा है। मैं कहाँ पे सोई गए? मैं कौन से स्टेशन पे सोई? हाँ, तुम सो गए कुछ कुरुड़वाड़ी पे। कुरुड़वाड़ी के पहले सोए है ना, कुरुड़वाड़ी के पहले सोई। मेरे पेट में बहुत जोर से दर्द दे रहा था। चलो दिखाते बाहर का थोड़ा सा, दिखा साइड बाहर का दिखा। सुबह का क्लाइमेट बहुत ठंडी लग रही है। देखो चाचा ये मस्त सो के उठ गए। चाचा चाची का इंतजार करते करते सो गए, लेकिन चाची नहीं आई। चाचा अरे नवी चाची घर पे लेके जा रही हो। और देखो एक चच्ची बैठी, दिखाओ यार। बहुत ठंडी है, बहुत। बिगड़ चप्पल के तो पैर रख नहीं सकते। हाँ, अबे मेरे को लगा तू जा रहा है। ये क्या किया, वॉशरूम के पास में आया और बिगड़ भाग गया सीधा। बिगड़ चप्पल के आया था तो मैं बोली ये भाग क्यों रहा है। देख रही तो मैंने भी चप्पल निकाल के पैर रखी। ऐसा लग रहा था बर्फ पे पैर। अभी ये पैर मौसम चल रहा है, आगे मजा आ रही है। मेरे तो पेट में दुख रहा था, मैं सोई नहीं थी रात भर। फिर सोई आधा 1 घंटा, मैं भी सो के उठी मस्त एकदम। लस्सी पीने के बाद भाई थोड़ा हो गया, आराम हो गया मेरे। तो पूरी हालत मेरी खराब थी। हम लोग पहुँच गए हैं शोलापुर स्टेशन अभी यहाँ से, और चलने वाले हैं। मेरी भाभी बच्चे
बोलो ना है करके। अंदर आ जा। पानी है ना पानी। की ट्रेन जाते हुए और ये चाचा टाटा है। ये चाचा हम लोग पहुंच गए हैं अक्कलकोट। हम लोग ट्रेन में से चलती ट्रेन में से उतरना पड़ा हम लोग को। और चलती ट्रेन में से हम लोग को बैग निकालना पड़ा। तो ये हम लोग की ट्रेन जा रही है। ट्रेन जा रही है हरी झंडी। अरे वो हरे यहाँ का देखो क्लाइमेट मस्त है। ये बच्ची को कुछ बोल मत, वो रोई गया। नहीं रोती रे, ये चाचा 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 बहुत मस्त। ये मेरा चाचा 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 क्या बस ना अभी दरगाह चले भी बच। अक्कर रोड का टोले ये चाचा मेरा रास्ते भर का टाइम पास। देखो हमारी पब्लिक आ रही है इधर पे। हम लोग यहाँ पे काय का वेट कर रहे हैं? इको का इको आ रही है। अच्छा इको आ रही है। बुक करे हम लोग ने ओला से। यहाँ देखो सब लोग ऐसा वेट करते हैं। हाँ ओला कर लेना। ओला ही करे चाचा। यहाँ ओला नहीं चलती है। हकीकत में यहाँ ओला नहीं चलती है। हाँ नहीं चलती है। तो अभी इको आएगी फिर हम लोग जाइए। यहाँ से भी आधे घंटे का रास्ता है ना रियान? हाँ आधे घंटे का रास्ता है ना। और आधे घंटे का सफर करना है। हाँ अभी और आधा ट्रेन से उतर के मजा आया उतरने में तो ट्रेन से। हाँ मजा आई ना। अरे इतनी मजा आई। तो साहिल परेशान होते हुए ये गाड़ी हम लोग को फाइनली मिल गई है दरगाह जाने के लिए। हाँ देखो डाल देंगे ऊपर ऊपर कर रहे बैग गिरेगा नीचे। अबे कैसा बैठेंगे? हाँ हेलो चाची लोग गए हुए उसमें इको में है ना। हाँ इको में हम लोग तो इसमें बैठ गए। हाँ कम में बैठ गए क्योंकि उसमें 11 जन नहीं बैठ पा रहे थे। हम लोग इसमें आ गए। हम लोग गए हुए इको में। अब ऐसे भी उसमें मेरे को कंफर्टेबल नहीं लग रहा था। हाँ ठंडी नहीं है मौसम अच्छा है लेकिन अच्छा लग रहा है। तो 4 जन बैठते उसमें वो 11 जन को बिठाने के लिए तैयार था। इसमें एक बार का चलता है। हाँ इंडियन साहिल मेरे को ऊपर बैठ के आ रहा वो तो क्या अरे सामने रिक्शा के ऊपर बैठ के आ रहे देखो क्या टेम्पो के पीछे देख रहे नहीं क्या पीछे साइड पे बैठे कितने जन तो ऊपर बैठ के आते हैं। हटारा गाड़ी से कमर खत्म हो गई। पेट और कमर की पूरी हेड फंस 100 रुपए इनको दो, हजारों रुपए जाके डॉक्टर को दो। तो फाइनली उतर गए हम लोग। अभी दरगाह बस पहुंच गए। हाँ तो दरगाह वाला ब्लॉग तो कल आएगा। तो फिर ये आज वाला ब्लॉग आज आ जाएगा एंड करते नेक्स्ट ब्लॉग में। अल्लाह हाफिज़। शेयर करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। अल्लाह हाफिज़।